तो अभी इसको डालते हैं। भाई कह रहा है कि तो आजकल विशाल हमारे पुजारी बन गए हैं, वो लहसुन प्याज खाते नहीं हैं। तो अभी इनके लिए बड़ा मुश्किल, इनका क्या हमें मुश्किल बढ़ गया हुआ है। तो बस अभी हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? मैं होप करता हूँ आप सब भी अच्छे होंगे। तो अभी हम जा रहे हैं विशाल और मैं बुलेट का टायर लेने। बेसिकली इसका टायर बड़ी देर से ख़राब था तो मैं लटका रहा था, तो कल कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम आ गई। तो अभी हम टायर लेने जा रहे हैं। बुलेट 350 का, तो प्राइसिंग कुछ मुझे उसकी समथिंग 2000 पड़ी है। तो वहाँ जाके टायर देखते हैं कैसा है टायर, कैसा नहीं है। तो वहाँ जाके आपको मिलता हूँ। बाकी अभी हम नरवाल में हैं। नरवाल तो सारे जानते ही हैं नरवाल कैसा है। तो ये हमारा नरवाल है, भीड़ से भरा हुआ। ये हमारा दिल्ली में भैया कौन सा एरिया जो बड़ा ऐसा एरिया, इस टाइप का एरिया? वो करोल बाग की तरह ये एरिया। यहाँ पे आपको एक्सेसरी सारी मिल जाती है। जो जम्मू के हैं वो जानते ही हैं जम्मू में। तो अभी रश देखो यहाँ पे, टायर एक्सेसरी सारी जगह। तो आजकल विशाल हमारे पुजारी बन गए हैं, वो लहसुन प्याज खाते नहीं हैं। तो अभी इनके लिए बड़ा मुश्किल, इनका क्या हमें मुश्किल बढ़ गया हुआ है। तो बस अभी निकल रहे हैं यहाँ से। टायर ले लिया इन्हें, पूरा टायर और फिट करवाते हैं सैनिक जाके। वहीं से भाई डिक्की से रखवा ले लिया हमने। तो अभी टायर सैनिक लोनी जैकेट लाएंगे। तो गाड़ी लेके निकल गए विशाल भी, ये रहे हमारे। तो अभी खाना क्या जो खा लो भी, सब्जी खा लो। गोलगप्पे खाने नहीं, बिना मजा दे, बिना खाने नहीं गोलगप्पे। कुछ खा ला। नो, मेरा थूम प्याज थूम प्याज ना पाया नहीं। तो गाइस देखा, ऐसे होते हैं पंत। आने वाले टाइम में इसने पंत बन जाना। हम देखे ना केड़े बाप फोड़ो बाप नहीं है लोगों फ्रेंड। तो बस अभी निकल गए सैनिक से, टायर फिट करवाएंगे। तो उसके बाद गेड़ी पे निकलेंगे। टायर टेस्ट करना पड़ता ना यार, गेड़ी पे जाना पड़ता है। फिर टायर पे गेड़ी लगा के लगाने के लिए निकलेंगे। फिर उनके पास जाएंगे। वैसे अभी हमारे टायर चेंज करवाना, टायर ले लिया था हमने। ये वाला आपको दिखाया था उस टाइम भी। तो अभी फ़िलहाल पहला पुराना टायर ट्यूबलेस था, ये वाला ट्यूब वाला है। तो अभी इसको डालते हैं। भाई कह रहा है कि ट्यूब वाले डलाओ, क्योंकि इसमें ज़्यादा प्रेशर रहता है पीछे, तो ये बर्दाश्त नहीं कर पाता, इसलिए आप ट्यूब वाले डलाओ। तो वो ट्यूब वाले डाल रहे हैं भाई। हाँ, ये पूरी हवा निकाल देता है, प्रेशर नहीं बनता है। सक्सेस होवे नहीं करता है, कंपनी बनाए हैं बाकी सक्सेस नहीं होता, बेकार है। सक्सेस नहीं होता है, बेकार है। अभी मैंने लाया पे, तो दूसरा वाला तो बात अलग है, इसमें चलता ही नहीं है। नहीं चलता है, सक्सेस नहीं होता है, नहीं है। बस वैसे यही जानकारी की। अब ट्यूब वाला डलाया था, ट्यूब वाला चला नहीं आ रही। ये तो अभी सेम ही टाइट ला रहा हूँ उसका। बाकी नया टायर डलेगा अब अपनी बेबी को। बाकी फिटिंग हम खुद ही कर लेंगे। इसकी फिटिंग में कितना टाइम लगेगा, फिटिंग खुद कर लेंगे। गाइस ये इसकी कुछ फाइनल लुक जो टायर डलाने के बाद आई है। तो ये इसकी साइड से लुक है। इसमें मैं 3S के टायर लाए हुए हैं, तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है टायर। तो जो कंपनी का टायर आता है उससे थोड़ा सा मोटा है। तो ये इसकी फाइनल लुक थी गाइस। तो ये रहा बुलेट। बाकी थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक यू सो मच।